हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है अपने चैनल मेड एवरीथिंग पे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, आज हमारे पास एक एम्पलीफायर पड़ा हुआ है जिसकी एक चैनल में आवाज़ नहीं आ रहा था। तो हमने इसके बाइसिंग बोल्ट और सारे ट्रांजिस्टर को चेक किया, तो ट्रांजिस्टर और बाइसिंग बोल्ट सही थे, मगर फिर भी इसमें साउंड नहीं आ रहा था। तो हमने इसके मास्टर वॉल्यूम को देखा, तो मास्टर वॉल्यूम में हमें फॉल्ट नज़र आया। तो हमने इसके वॉल्यूम को चेंज कर दिया। उसके बाद हमने फिर इसे ऑडियो इन करके देखा, तो जैसा कि आप देख सकते हैं, ये इसका पुराना वाला टोन। अब हम इसे चालू करके देखते हैं, तो जैसा कि आप देख सकते हैं, इसमें रेड लाइट एक्टिव की लाइट आ चुकी है। अब इसमें हम साउंड प्ले करके देखेंगे। देखिए, चैनल बी में ये सॉकेट लगा हुआ है। अब हम इसमें साउंड देते हैं, तो ये हमारा प्रॉपर वर्क कर रहा है। तो